अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू माय चैनल एफएस ज्वेलरी डिज़ाइंस। व्यूअर्स, आज की इस वीडियो में आप देखेंगे बहुत ही खूबसूरत दुबई स्टाइल के डिज़ाइन के साथ कंगन डिज़ाइन। प्लेन स्टाइल में ये डिज़ाइन हैं, हैवी वेट के साथ, नॉर्मल वेट के साथ दुबई स्टाइल के ये डिज़ाइन खूबसूरत और स्टाइलिश मशीनी कटिंग के साथ, गोल्डन मैट के साथ, डिफरेंट शेप्स में और डिफरेंट साइज में। तो व्यूअर्स, वीडियो एंड तक जरूर देखें और अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियोस को लाइक करें और बेल आइकन पर लाजमी क्लिक करें ताकि आने वाली मज़ीद वीडियोस आप तक ज़्यादा पहुँच सके। तो देखेंगे बस डिफरेंट स्टाइल्स में मशीन कटिंग है इसमें। इसके अलावा चेन नेकलेस भी आप देखेंगे इसके साथ खूबसूरत डिजाइनिंग के साथ। बहुत ही खूबसूरत ये डिजाइनिंग है ब्रेसलेट स्टाइल में भी। देखेंगे बस खूबसूरत स्टाइल की डिजाइनिंग के लिए। ये देखेंगे बस खूबसूरत डिजाइनिंग के साथ और नॉर्मल वेट के साथ, हैवी वेट के साथ ये डिज़ाइन है। मशीनी कटिंग भी आप इसमें देखेंगे, गोल्डन मैट फिनिश भी देखेंगे। दुबई स्टाइल के ये डिज़ाइन है। तो व्यूअर्स, कमेंट्स में ज़रूर बताएं आपको वीडियो कैसी लगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।